अब देखो बच्चों, मैग्नेटिज्म जो है ना, मैग्नेटिज्म आपने यू माइट हैव प्लेड विद सम मैग्नेट्स, करेक्ट? दो मैग्नेट्स आपने प्ले किया रहेगा व्हेन यू वर किड और समथिंग। तो आपने देखा होगा नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है, करेक्ट? यहाँ पे साउथ पोल रख दो तो क्या होता है, ट्रिपल। यहाँ पे नॉर्थ पोल रख दो तो एक साउथ पोल रख दो तो इट विल अट्रैक्ट ईच अदर, करेक्ट? तो यू माइट हैव प्लेड विद मैग्नेटिज्म, करेक्ट? तो ऑब्वियसली दिस इज रिपेलिंग बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है? ये अट्रैक्ट क्यों कर रहा है? दिस इज अट्रैक्टिंग बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। ओके बच्चों, तो नाउ माय क्वेश्चन टू यू इज, व्हाट कॉजेज दिस मैग्नेटिक फील्ड? व्हाट इज द कॉज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड? किसी को मालूम है इसका आंसर? व्हाट इज द कॉज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड? किसी बच्चे को इसका आंसर मालूम है? व्हाट इज द कॉज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड? यस, मालूम है किसी बच्चे को इसका आंसर? चैनल है वर्सेशियम, तो इसके बहुत अच्छे अच्छे दिस इज दैट चैनल, करेक्ट? तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो, और इसमें बहुत अच्छे अच्छे इसके वीडियोस रहते हैं, करेक्ट? वेरी लॉजिकल वीडियोस रिलेटेड टू फिजिक्स। सो लेट्स सी दिस वीडियो ऑन मैग्नेटिज्म इसका। Iron is one, copper is not. Comes a magnet, an electromagnet. But how does this work? Well, strangely enough, it's a consequence of special relativity. Special relativity is the fact that in our universe, length and time aren't absolute. They're perceived differently by observers moving relative to each other, hence relativity. For example, if you measure carefully enough, you'll find that time passes slower for observers moving relative to you. Hey Derek, when did you last shave? 6 hours ago. Actually, it was 5 hours, 59 minutes, and 59.99999999999 seconds. And moving objects are also contracted in their direction of motion. You're looking slim, only in your frame of reference. So when an object is moving relative to you, it actually takes up less space than when it's not moving. And even though this effect is obviously way tinier than we've shown, length contraction is what makes an electromagnet work. Picture a copper wire. It consists of positive metal ions swimming in a sea of free negative electrons. Now, the number of protons is equal to the number of negative electrons, so overall the wire is neutral. So if there were a positive charge or positively charged cat nearby, it would experience no force from the wire at all. And even if there were a current in the wire, the electrons would just be drifting in one direction, but the density of positive and negative charges would still be the same, and so the wire would be neutral, so no force on the kitty. But what if the cat starts moving? Imagine, for simplicity, that the cat is moving in the same direction as the electrons with the same velocity. Well, now, in my frame of reference, the wire is still neutral, and so there should be no force on the cat. But consider the same situation in her frame of reference. In the cat's frame of reference, the positive charges in the wire are moving, so according to special relativity, their separation will be ever so slightly contracted. Also, from this perspective, the electrons aren't moving, so they'll be more spread out than before. Remember, objects take up more space when they're not moving than when they are. These two changes together mean there's a higher density of positive charges in the wire, so it's no longer neutral, it's positively charged, which means that the positively charged cat will feel a repulsive electric force from the wire. But in my frame of reference, this seems mysterious. There's no force on a stationary charged cat, but a moving cat is somehow repelled from this neutral wire. How do you account for that force? Well, we say it is the magnetic force. And that's mainly because a wire with current in it deflects nearby magnets. So really, what this experiment shows is that a magnetic field is just an electric field viewed from a different frame of reference. In the cat's frame of reference, it is repelled from the wire due to the electric field created by the excess positive charges produced by the effects of length contraction. In my frame of reference, the cat is repelled from a neutral wire due to the magnetic field created by the current flowing in the wire. So whether you see it as an electric or a magnetic field just depends on your frame of reference, but in either case, the results are the same. So an electromagnet is an everyday example of special relativity in action. Now that might seem crazy. Okay. So this is another video on how magnets work.
दोनों एस्पेक्ट हम देख रहे हैं. दिस ऑल्सो फ्रॉम द सेम चैनल दैट आई शोड यू बिफोर. सो लेट्स सी दिस वीडियो ऑल्सो एंड उसके बाद विल डू सम डिस्कशन ऑन दिस वीडियोस. Wood and put it next to another piece of wood, nothing happens. And if you take a piece of granite and put it next to another rock, still nothing. But if you take this piece of iron and put it next to this other piece of iron, magic. I mean, magnet. Magnetic objects are able to magically attract at long distances because they generate magnetic fields that extend invisibly out beyond the object. But the mystery is this. Where do magnetic fields come from? Well, that's easy, Henry. We've known for a long time that electricity and magnetism are really just two sides of the same coin. Kind of like mass and energy, or time and space. They can be transformed into one another. And in fact, a magnetic field is just what an electric field becomes when an electrically charged object starts moving. That makes sense for explaining why a current of electrons flowing through a wire causes this compass needle to move, or how currents in the Earth's outer core generate the geomagnetic field. But a bar magnet or the compass needle itself are just pieces of metal without any electrical current running through them. Or are they? At the microscopic level, there are loads of electrons whizzing around the atoms and molecules that make up any solid. Right. This brings up an excellent point. The magnetic behavior of any everyday object is influenced by a fascinating combination of effects ranging from the level of particles to atoms, collections of atoms, and collections of collections of atoms. First, individual particles. Unlike the everyday workings of gravity and electricity, permanent magnets can only be fully understood as a quantum mechanical effect, in much the same way that particles like electrons and quarks have fundamental properties called mass and electrical charge. Most particles also have another intrinsic property called tiny magnet. Just kidding, it's called intrinsic magnetic moment, but really that's just technical mumbo jumbo saying that particles with electric charge also happen to be tiny magnets. If you want to know why they're tiny magnets, well, you may as well ask, why are particles charged in the first place? Or why do objects with mass and energy attract each other gravitationally? No one knows. We just know that's the way the universe works. Exactly, and since the 1920s, we've known that each individual electron or proton is basically a tiny magnet, which brings us to the level of atoms. An atom is a bunch of positively charged protons with a bunch of negatively charged electrons whizzing around them. The proton tiny magnets are about 1,000 times weaker than the electron ones, so the nucleus of the atom has almost no effect on the magnetism of the atom as a whole. And you might think that since many, though not all, of the electrons are also moving, that like the current in a wire, they should generate magnetic fields due to that motion. And indeed they do. These are called orbital magnetic fields. Except these don't usually contribute to the magnetic field of an atom. Here's why. Electrons in atoms are accurately and complicatedly described by quantum mechanics, but the gist of the story is that electrons congregate in shells around the nucleus. The electrons in any filled shell zoom equally in all directions, so the currents they generate cancel out and generate no magnetic field. These electrons also come in pairs whose tiny magnets point in opposite directions and also cancel. However, in a half-filled shell, all of the electrons are unpaired, and their tiny magnets point in the same direction and add up, meaning that it's the intrinsic magnetism of the electrons in the outer shell that gives an atom the majority of its magnetic field. So atoms near the side of any of the major blocks of the periodic table, which have full or nearly full outer electron shells, aren't magnetic, and atoms in the middle of the blocks have half-full outer electron shells and are magnetic. For example, nickel, cobalt, iron, manganese, chromium, etc. Wait, but chromium isn't magnetic. Ah, but just because an atom is magnetic doesn't mean that a material made up of lots of that atom will be magnetic, which brings us to the level of crystals. When a bunch of magnetic atoms get together to make a solid, they generally have two options. One is for all the atoms to align their magnetic fields with each other, or they can align their magnetic fields in an alternating fashion so they all cancel out. The atoms will do whichever one requires less energy. That's why chromium, for example, is a very magnetic atom, but a very unmagnetic solid, because it's one of the most anti-ferromagnetic materials that we know. Iron, on the other hand, is the namesake of ferromagnetism, so it is unsurprisingly ferromagnetic. Or, in usual parlance, magnetic. Sometimes. The last and final level of magnetism is that of domains. Essentially, even in a magnetic material where the magnetic fields of atoms line up together, it's possible that one chunk of the material will have all its atoms lined up pointing one way, and another chunk will have all its atoms pointing another way, and so on. If all of these domains are of a similar size, then none may be strong enough to force the others to align with it.
In which case, a piece of iron, for example, may have no magnetic field at all because of all the warring magnetic kingdoms within it. However, if you apply a strong enough magnetic field from outside the material, you can help one domain expand its control over its neighbors, and so on, until all of the domains have been unified into one kingdom, all pointing in the same direction. And now, finally, you can rule with an iron fist! I mean, magnet. It's magnetic because it's ferromagnetic and all of the domains are aligned. Exactly. What's remarkable is that magnetism is a fundamentally quantum property amplified to the size of everyday objects. Every permanent magnet is a reminder that quantum mechanics underlies our universe. In order for an everyday object to be magnetic, though, it has to have a unified kingdom of magnetic domains, each made up of bajillions of magnetic atoms, which also need to वीडियो से हम क्या हम व्हाट वाज देयर इन दैट वीडियो करेक्ट हम उसको समझने की कोशिश करते हैं देखो इनफैक्ट ये आपको जेई में भी इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं करेक्ट इसीलिए मैंने आपको वो वीडियो दिखाया और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना मैग्नेटिज्म आता कहाँ से है ठीक है तो एक तो रीजन है अगर मान लो कहीं पे किसी भी वायर में कुछ करंट फ्लो अगर हो रहा होगा सम करंट इज फ्लोइंग इन अ वायर तो उसने क्या बोला था व्हाट डिड ही से यहाँ पे करंट फ्लो हो रहा है ठीक करंट फ्लो हो रहा है मतलब सम इलेक्ट्रॉन्स मस्ट बी फ्लोइंग हियर करेक्ट और यहाँ पे कुछ पॉजिटिव चार्जेस रहेंगे ठीक है क्योंकि बुक्स में आपको ये चीज बताई जाती है और उसका रीजन क्या है दैट इज नॉट सो मच वेल एक्सप्लेन ठीक है तो अब देखो अब अगर मान लो मैं एक पॉजिटिव चार्ज को इसके अलोंग मूव कराता हूँ ठीक है तो अब इस पॉजिटिव चार्ज के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में देखो कौन सा फोर्स एक्ट कर रहा था इलेक्ट्रिकल फोर्स एक्ट कर रहा था क्यों क्योंकि उसने बताया ना क्वांटम मैकेनिक रिलेटिविटी से ये जो चार्जेस है थोड़े से स्लाइटली श्रिंक कर गए इलेक्ट्रॉन्स विल काइंड ऑफ दिस थिंग श्रिंक इलेक्ट्रॉन्स करेक्ट और व्हाट विल हैपन इसका पॉजिटिव चार्ज जो है वो बढ़ जाएगा करेक्ट रिलेटिविटी की वजह से तो व्हाट विल हैपन दिस विल एक्सपीरियंस अ फोर्स इन दिस डायरेक्शन लेकिन जब आप एक करंट कैरिंग वायर को देखते हो तो आप क्या बोलते हो उसके अलोंग कुछ मैग्नेटिक फील्ड लाइन आप तो ये बोलते हो ना मैग्नेटिक फील्ड लाइन उसके अलोंग ठीक है तो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स कहाँ जो आपको समझ में आ रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है ये बेसिकली कहाँ से आ रही है ये पॉजिटिव चार्ज के रिलेटिविस्टिक मोशन से आ रहा है ठीक है इतनी बात समझ में आई और दूसरा पॉइंट उसने क्या बताया था कि अगर मान लो अब आप कोई परमानेंट मैग्नेट लेते हो तो आपको लग सकता है कि भाई परमानेंट मैग्नेट कैसे मैग्नेट हो सकता है ठीक है परमानेंट मैग्नेट जो है वो मैग्नेट कैसे हो सकता है ठीक है तो उससे रिलेटेड ठीक है आपको पीरियोडिक टेबल और वो सब चीज अगर नहीं समझ में आई दैट्स नॉट सो इम्पोर्टेंट बट एक चीज आपको समझ में आ गई होगी कि इसमें मान लो अगर मैंने एक मैग्नेट लिया विच इज अ परमानेंट मैग्नेट इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे मैग्नेटिक मटेरियल्स में ठीक है तो परमानेंट मैग्नेट जब हम कंसीडर करते हैं तो उसमें क्या होता है आपको मालूम है यहाँ पे एक प्रोटॉन है सॉरी न्यूक्लियस है न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग तो इस इलेक्ट्रॉन के मोशन की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है समझ में आ रही बात की नहीं आ रही तो वो एक प्रॉपर्टी है क्या हाँ तो उसने वही बोला कि अब ये जो इलेक्ट्रॉन्स के मोशन की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है इसको हम बोल सकते हैं दिस इज अ इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी ऑफ अ मैग्नेट करेक्ट इट इज एन इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी ऑफ अ मैग्नेट और उसने दूसरा पॉइंट एक और बोला था कि चार्ज इन मैग्नेटिक फील्ड देयर काइंड ऑफ इट सीन्स देयर काइंड ऑफ इंटरलिंक विद ईच अदर ठीक है चार्ज और मैग्नेटिक फील्ड देयर काइंड ऑफ इंटरलिंक्ड विद ईच अदर तो आपने पढ़ा इनफैक्ट पढ़ा भी होगा ना मैग्नेटिक क्वांटम नंबर्स प्लस हाफ या माइनस हाफ तो क्या है वो यही तो है आपका मैग्नेटिज्म से तो रिलेटेड है वो ठीक है तो ऑब्वियसली वी कांट गो इनटू द डिटेल ऑफ ऑल दिस थिंग्स ये बहुत ही हाई इट विल बी मतलब इस पर आई मीन व्हेन यू स्टार्ट स्टडिंग दिस थिंग पोस्ट ग्रेजुएट एंड ऑल तो उसमें आपको और डिटेल में पढ़ाया जाता रहेगा ये सब चीजें पर अभी आपको क्या जो देखो मेन पॉइंट आपको समझना है कि मैग्नेटिज्म जो है वो क्या है बच्चों मैग्नेटिज्म इज आल्सो अ इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी जस्ट लाइक चार्ज तो मैग्नेटिज्म इज आल्सो एन इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी
इंट्रिंसिक मतलब मैंने आपको बताया, इंट्रिंसिक मतलब क्या हुआ, जो सिस्टम से अलग नहीं होती, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी लाइक चार्ज। ठीक है, करेक्ट। और दूसरा पॉइंट हमने क्या देखा कि जब जब चार्ज जो है वो आई मीन दिस चार्ज इज मूविंग, ठीक है, तो इसके फ्रेम में देखो, इसके फ्रेम में क्या होगा, जब ये चार्ज देखेगा तो इसको कौन सा फोर्स लग रहा होगा, इसको लग रहा होगा कि भाई इसके फ्रेम में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ये डिफ्लेक्ट हो रहा है, करेक्ट, या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा होगा इस पॉजिटिव चार्ज पे, ठीक है। लेकिन जब आप आपके फ्रेम से देखोगे, इस चार्ज के फ्रेम से मत देखो, जब आप आपके चार्ज से देखोगे तो आपको क्या दिखाई देगा कि भाई इसमें मैग्नेटिक फील्ड है, करेक्ट। तो आपको यहाँ पर एक और पॉइंट समझना है कि जब चार्जेस मोशन में होते हैं, चार्जेस मोशन में होते हैं तो देन दे काइंड ऑफ चार्जेस इन मोशन काइंड ऑफ जनरेट मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। और चार्जेस जब ओके तो मैंने बोला चार्जेस इन मोशन, वो जो डिफ्लेक्शन हो रहा है उनका, तो वो डिफ्लेक्शन हो सकता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से हो रहा हो, पर जब आपके फ्रेम में देखते हो तो वो मूविंग चार्जेस का जो मूविंग चार्जेस चार्जेस पे का जो डिफ्लेक्शन हो रहा था वो किसकी वजह से हो रहा था, वो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से हो रहा था। इतनी बात समझ में आई क्या? देखो मैंने आपको बोला कि अगर अगर मान लो ये पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, ये मूव कर रहा है इस इलेक्ट्रॉन की सेम इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी से, ठीक है, तो इसके फ्रेम में देखो क्या होगा, व्हाट विल हैपन, इसके फ्रेम में इलेक्ट्रॉन थोड़े से श्रिंक हो जाएंगे और पॉजिटिव चार्ज थोड़ा सा ज्यादा बढ़ जाएगा, दैट इज बिकॉज ऑफ रिलेटिविटी। तो इस पे क्या होने लगेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से एक रिपल्शन क्रिएट हो जाएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन ये जो मूविंग प्रोटॉन है, ये वाला मूविंग प्रोटॉन कौन सा, दिस, ये जो मूविंग प्रोटॉन है, इसके फ्रेम में जब आप बैठ जाओगे तो आपको क्या फीलिंग आएगा कि भाई मेरा ये जो रिपल्शन हो रहा है किसकी वजह से हो रहा है, रिपल्शन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से हो रहा है, ठीक है। और जब आप इस फ्रेम से बाहर आ जाओगे, अब आप अर्थ पर आ गए, अर्थ से देख रहे हो, तो आप बोलोगे ये जो रिपल्शन हो रहा है किसकी वजह से हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से हो रहा है, ठीक है। सेम थिंग अप्लाइज टू दिस पीस ऑफ मैग्नेट ओवर हियर, यहां पर क्या हो रहा है, चार्जेस घूम रहे हैं, तो चार्जेस में मोशन आ गया, जब भी चार्जेस में व्हेन चार्जेस आर मूविंग, तो आपके फ्रेम से बोलोगे वहां पर मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, हम चार्ज के फ्रेम से नहीं देख रहे उसको, इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो, ठीक है। और इसको मैंने बोला, इसको हम मैग्नेटिक मटेरियल में और थोड़ा डिटेल में देखेंगे, तो इस पर अभी आप इतना फोकस मत करो, अभी आप इस पर ज्यादा फोकस करो, ठीक है सर, ठीक है बच्चे, तो लेट्स गो अहेड। तो प्लीज एक बात ध्यान रखना कि अगर आप यहाँ पर जो भी करंट फ्लो हो रहा है आई यहाँ पर, अगर आप भी यहाँ पर सेम स्पीड से मूव करते हो, मान लो आपका चार्ज जो सेम स्पीड से मूव करता है, तो क्या आपको मैग्नेटिक फील्ड लगेगी, आंसर इज नो, आपको कौन सी फील्ड लगेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड लगेगी, जो रिपल्शन हो रहा है यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से हो रहा है। अगर आप इसको अभी इस चार्ज को आपने अभी कहाँ से देखा, आपने उसको ग्राउंड के फ्रेम से देखा, या इस वायर को समझ लो, इस वायर को जब ग्राउंड के फ्रेम से देखोगे तो आपको क्या फीलिंग आएगी कि भाई यहाँ पे कुछ एक कुछ फील्ड यहाँ पे बन रही है, एंड उसी फील्ड को हम बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड। जो ग्राउंड से देखोगे तो मैग्नेटिक फील्ड, चार्ज के फ्रेम से देखोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड। सो दैट मीन्स वॉट, मैग्नेटिक फील्ड आप ऐसा बोल सकते हो, इज अ ट्रांसफॉर्मेशन, मैग्नेटिक फील्ड इज अ ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। इसके और भी बहुत अच्छे अच्छे यूट्यूब पे वीडियो है, I did not went into that. Those who I found were more relevant. ठीक है ना बच्चों, समझ में आई बात, ओके। तो अब देखो मैग्नेटिक फील्ड को हम एक एक्सपेरिमेंट से समझेंगे, we'll have some experiment जिससे हम मैग्नेटिक फील्ड को हम फील करने का कोशिश करेंगे अभी, ठीक है बच्चों। तो एक बहुत फेमस इक्वेशन है, F is equal to
इसका आपको भी एक सिमुलेशन भी दिखाऊंगा, क्यू वी क्रॉस बी, द वेरी वेरी फेमस इक्वेशन, पढ़ा है आपने कभी इस इक्वेशन को? तो बेसिकली अभी देखो हम क्या करने का कोशिश कर रहे हैं, वी आर जस्ट ट्राइंग टू फील दिस मैग्नेटिक फील्ड बी जो होता है, होता मतलब हाउ डज यू नो, अगर मान लो मैंने सपोज यहाँ पर एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, ठीक है, तो मान लो मैंने मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर एक्स एक्सिस के अबाउट दे दी, ठीक है, और अगर मान लो मेरा एक चार्ज पार्टिकल है वो ऐसे जा रहा है, अगर चार्ज पार्टिकल ऐसे जा रहा है, चार्ज पार्टिकल ऐसे जा रहा है, तो अब मुझे फाइंड आउट करना है कि इस चार्ज पार्टिकल की जो वेलोसिटी ये है और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ये है, तो इसमें इस चार्ज पार्टिकल में फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा, करेक्ट, क्योंकि हमने ऊपर क्या देखा था, वी हैव सीन अबव कि यहाँ पर क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड में चार्ज पार्टिकल एक फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है ना, ये तो देखा था हमने, तो हमने दो पॉइंट्स देखे, मैग्नेटिक फील्ड इज़ द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, ये हमने देखा, और हमने क्या देखा कि ये चार्ज पार्टिकल है, ये मैग्नेटिक फील्ड जो कि ट्रांसफॉर्म हो चुकी है, किससे ट्रांसफॉर्म हो चुकी है, इलेक्ट्रिक फील्ड से ट्रांसफॉर्म हो चुकी है, करेक्ट, उसमें ये चार्ज पार्टिकल कैसे बिहेव करेगा, उसमें चार्ज पार्टिकल फोर्स कैसे एक्सपीरियंस करेगा, ये हमें यहाँ पर समझने का कोशिश करना है, करेक्ट। तो ऑब्वियसली हम इस इक्वेशन को डेराइव तो नहीं कर पाएंगे अभी, बट आप इस इक्वेशन को एक फंडामेंटल इक्वेशन की तरह आप समझ लो, ठीक है, क्या समझना है आपको कि अगर एक चार्ज पार्टिकल वी स्पीड से मैग्नेटिक फील्ड बी में मूव कर रहा है, तो उसमें फोर्स जो लगता है इस चार्ज पार्टिकल में, दैट इज गिवन बाय एफ इज इक्वल टू क्यू वी क्रॉस बी, क्रॉस प्रोडक्ट मान लो, क्या क्या डायरेक्शन पे रिवर्स हो जाएगा, तो यहाँ पे क्यू क्या है, हाँ बोलो सर, मतलब इस केस में रिपल्शन होगा, रिपल्शन नहीं होगा, सो पूरी पूरे कहानी समझ लो पहले क्या है, फिर हम समझेंगे, तो पहले आपको बताओ क्रॉस प्रोडक्ट मालूम है सब बच्चों को, क्रॉस प्रोडक्ट मालूम है, एक बार चलो देख लेते क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है, फिर देन विल गो अहेड, ओके बच्चों यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर आप देखोगे, ठीक है, इफ यू जस्ट सी इट ओवर हियर, तो यहाँ पर देखो बेसिकली ये जो है ना, ये वाला, ये दिस, ये जीरो जहाँ पे दिख रहा है प्रोबेबली, ये अलग जो पॉइंट है, ये कौन सा एक्सिस है मेरा, कोई बता सकता है कौन सा एक्सिस है, ये दिस ये जो है मेरा, ये एक्स एक्सिस है, ये है वाई एक्सिस, और ये जो है ना मेरा कौन सा, दिस, ये जो दिख रहा है ना आपको जेड एक्सिस कहाँ पर है बताओ जरा, ये जो प्लेन आपको आपकी तरफ आती हुई दिख रही है, This is the z-axis plane. ये जो plane है ना बच्चों, ये वाली plane. कौन सी plane? ये जो पूरी plane आपको दिख रही है ना, ये this plane. ये सब z-axis है आपका. ठीक है, तो z-axis is xy के perpendicular है z-axis. ठीक है ना? Okay. अब बच्चों यहाँ पर देखो. तो आई होप आपको समझ में आया, एक्स एक्सिस कहाँ पर है, वाई एक्सिस कहाँ पर है, ये समझ में आया होगा आपको, इसमें दिखा सकते हैं क्या हम एक्सिस दिखा सकते हैं, ओके ठीक है, ठीक है, या तो दिस पॉइंट इज एक्स वाई, ये पॉइंट क्या है, ठीक है, नहीं वो पॉइंट नहीं दिखा रहा, अब बच्चे देखो जब मैं क्रॉस प्रोडक्ट करता हूँ, हो सकता है मेरा ये वेक्टर जो है, ये वेक्टर ए हो और ये वेक्टर बी हो, ठीक है, अब ए वेक्टर कैसा भी हो सकता है, ए वेक्टर जैसा भी यहाँ पर देखोगे ब्लू वेक्टर, तो ए वेक्टर इसने ऐसा लिया, ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना लिया है, 3i-j+4k, कंपोनेंट आपको आई होप आई जे के तो मालूम ही होगा,
उसी तरह बी वेक्टर जो है उसके उसका जो कंपोनेंट्स हैं वो यहाँ पर है माइनस टू आई प्लस थ्री जे प्लस के. तो ए क्रॉस बी को हम कैसे डिफाइन करते हैं? यस, मालूम है किसी को ए क्रॉस बी कैसे डिफाइन करते हो वेक्टर एलजेब्रा में? कैसे डिफाइन करते हो ए क्रॉस बी? ए बी साइन थीटा एन कैप. देखो ए बी साइन थीटा एन कैप, तब यहां पर देखो मैं अभी क्या करूंगा, इस ए वेक्टर और बी वेक्टर का बेसिकली एक क्रॉस प्रोडक्ट ले लूंगा. ठीक, देखो आपको एक ग्रीन कलर की लाइन दिख रही होगी, करेक्ट? अब ध्यान से देखना इस ग्रीन कलर की लाइन को. तो आपकी ब्लू कलर की लाइन वेक्टर ए है, ठीक है? दिस इज वेक्टर ए, दिस इज वेक्टर बी एंड दिस इज वेक्टर ए क्रॉस बी वेक्टर. तो अगर आप इसको एक्चुअली में देख, इसको मैं थोड़ा सा और रोटेट करके आपको दिखाने की कोशिश करूं, तो यहां पर देखो ये इस प्लेन को, ये जो वेक्टर ए की जो प्लेन बन रही है ए वेक्टर, और ये वेक्टर बी की जो प्लेन बन रही है, देखो इस प्लेन को एक्चुअली परपेंडिकुलर है. अगर आपको ऐसा समझ में नहीं आ रहा है तो और मैं थोड़ा दूसरे एंगल से दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको. मैं यहां से शायद समझ में आए आपको, करेक्ट? देखो अभी ए वेक्टर कौन सा वेक्टर, दिस इज ब्लू वाला वेक्टर जो ए वेक्टर है, ठीक है? रेड वाला वेक्टर बी वेक्टर है. इसकी जो प्लेन बन रही होगी, इसकी प्लेन कुछ ऐसी बन रही होगी ना, इसकी प्लेन जो है देखो बच्चों ऐसी कुछ तो बन रही होगी, इस प्लेन में ना ये. तो इस प्लेन को जो परपेंडिकुलर वेक्टर दैट इज ए क्रॉस, तो जो एन कैप साइन है ये क्या बताता है आपको कि ए क्रॉस बी को ये वाला जो वेक्टर है, मतलब दिस इज परपेंडिकुलर, ठीक है? एन कैप इज परपेंडिकुलर टू ए एंड एन कैप इज ऑल्सो परपेंडिकुलर टू बी. बच्चों समझ में आया क्या ये? समझ में आया ए क्रॉस बी होता क्या है, मतलब कैसे हम इसको करते हैं, लिखते कैसे हैं इसको, ठीक है? और अगर आपको फाइंड आउट करना है ए बी साइन थीटा का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, तो आप कैसे फाइंड कर सकते हो? मैंने आपको एक बहुत सिंपल सा तरीका बताया था ए क्रॉस बी फाइंड करने में, बहुत सिंपल सा तरीका, आई जे के और यहाँ पे थ्री माइनस वन प्लस फोर और माइनस टू प्लस थ्री प्लस वन. आप इसको क्रॉस प्रोडक्ट ले सकते हो इसका, ठीक है? समझ में आई बात कि नहीं आई? Yes, समझ में आई बात कि नहीं है? तो इसीलिए देखो आप, इसीलिए देखो इसीलिए आई, जब यहाँ पे आई लिखते हो यहाँ पे जे लिखते हो, आई जे मतलब क्या हो, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, और यहाँ पर आपका क्या हो गया, दिस इज योर के कैप, करेक्ट? जब आई क्रॉस जे करते हो, आई क्रॉस जे यहाँ पे कितना होगा बताओ जल्दी से? आई और जे की प्लेन को परपेंडिकुलर कौन सा वेक्टर है? के वेक्टर है कि नहीं, के कैप. तो देखो इस इक्वेशन में पुट करो, आई का मैग्नेट, ये यूनिट वेक्टर है, ये भी यूनिट वेक्टर है, तो कितना हो जाएगा, वन इंटू वन साइन 91 इंटू के कैप, ठीक है? इस तरह जे क्रॉस के जब आप करोगे, जे क्रॉस के करोगे तो कितना आएगा, कितना आएगा बच्चों जे क्रॉस के? जे क्रॉस के करो कितना आएगा, यस जे क्रॉस के, जे क्रॉस के आपका आई आ जाएगा. अगेन यहाँ पे वन वन साइन 91 इंटू आई कैप. समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालना है, और इसको एक रूल आप इसका चाहो तो एक रूल भी बना सकते हो. तो इसका रूल क्या रहता है, वैसे तो आई जे के, ठीक है? तो आई जे, आई क्रॉस जे विल गिव यू के क्रॉस आई विल गिव यू जे, लाइक दैट, ऐसे रूल रहता है इसका. इस पर मैंने बहुत डिटेल पे एक वीडियो, क्रॉस प्रोडक्ट का एक वीडियो है मेरा, आप वो और डिटेल में देख सकते हो उसको. तो इतनी बात समझ में आई क्रॉस प्रोडक्ट होता क्या है? क्रॉस प्रोडक्ट इज बेसिकली इस और इसके जो इसका जो प्लेन रहेगा, ये आपको समझना जरूरी है कि जो दो वेक्टर्स का जो प्लेन बनता है उसको हमेशा क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, ठीक है? समझ में आई ये बात? समझ में आ गया तो जल्दी से बताओ, टू आई प्लस जे
क्रॉस के कितना होगा, जल्दी से बताओ, 2i प्लस j क्रॉस के कितना होगा? यस बच्चे जल्दी से बताओ, ओके बच्चे देखो यहां पर देखो, आई और के हम कैसे जाते हैं, आई जे के ऐसे लेते हैं ना, आई से जे गए, जे से के गए, के से आई गए, सो आई क्रॉस के, आई क्रॉस के क्या हो जाएगा, माइनस जे हो जाएगा, आई क्रॉस के हो जाएगा आपका माइनस जे, ठीक है, और प्लस इसको एक बार इससे क्रॉस प्रोडक्ट कराए, एक बार इसको इससे क्रॉस प्रोडक्ट करा दो, जे क्रॉस के कितना हो जाएगा, जे क्रॉस के हो जाएगा आई, ठीक है, तो देखो यहाँ पर दिस विल बी बेसिकली माइनस टू जे प्लस आई माइनस टू जे, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो, समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है, आई और के, यस सर, आई जे, ठीक है, इसको परपेंडिकुलर कौन से वेक्टर है, के वेक्टर है, तो अगर आप आई क्रॉस जे करते हो तो आपको क्या मिलेगा, कौन से वेक्टर मिलेगा, के मिलेगा, अगर आप आई क्रॉस के करते, देखो आई क्रॉस के करो, आई क्रॉस के करो, सो आई क्रॉस के करोगे तो आई क्रॉस के करोगे, एक्चुअली मैं आपको माइनस जे मिलेगा यहाँ पर, करेक्ट, आई तो यहाँ पर एक और रूल रहता है, व्हाट इज दैट रूल, देखो जो भी वेक्टर आप मान लो अभी आई आई पे जाना है हमें, ठीक है, आई से हमें के की तरफ जाना है, आई से के की तरफ जा रहे हैं हम, ठीक है, तो आई एम जस्ट मूविंग इट लाइक दिस, तो अगर आप सोचो यहाँ पर एक स्क्रू ड्राइवर रखो और आप आई से के की तरफ, एक सेकंड, आई से आई उल्टा लिख दिया मैंने यहाँ पर, आई बराबर तो लिखा, आई जे के ही रहते ना, एक्स, एक सेकंड रुकना जरा, यहाँ पर तो ये कुछ गड़बड़ आ रहा है, आई ये हो गया मेरा, आई इज दिस जे के, ऐसे रहते ना आई जे के, सो आई से हम के की तरफ गए, माइनस जे क्यों, आई से हम के की तरफ गए, आई से के की, एक्चुअली शुड बी प्लस जे, ओपन माई वीडियो और उससे आप समझने की कोशिश करो, हाँ समझो, अभी ये मेरा आई है और ये मेरा, या समझो ये एक आई कैप है और ये मेरा जे कैप है, ठीक है, तो हाउ वी आर गोइंग टू सी दिस, ठीक है, सो दिस इज माई आई कैप, दिस इज माई जे कैप, तो आपको आपका राइट हैंड लेना है, आई डोंट नो वीडियो में कैसा हो रहा है, आप आपका राइट हैंड लो, ठीक है, एंड नाउ व्हाट यू डू इज यू पॉइंट दिस राइट हैंड टुवर्ड्स दिस आई आई वेक्टर, ये आई है ये जे है, ठीक है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, इट्स लाइक दिस इज एक्स एक्सिस पॉजिटिव एक्स, दिस इज वाई एक्सिस पॉजिटिव एक्स पॉजिटिव वाई, तो अब आप क्या करो, आपको क्या फाइंड करना है, फिर से ध्यान से समझो, आई क्रॉस जे फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है, आई क्रॉस जे फाइंड करना है, ठीक है, तो आपका राइट हैंड आई की तरफ ऐसे लेके जाओ, फिंगर्स शुड बी पॉइंटिंग टुवर्ड्स दिस आई, और आपको भी इन फिंगर्स को कैसे टर्न करना है टुवर्ड्स जे, शॉर्टेस्ट पाथ क्या, शॉर्टेस्ट एंगल कौन सा होगा, एक ये बना रहे, एक ये बना रहे, शॉर्टेस्ट एंगल तो ऑब्वियसली ये वाला है, ठीक है, शॉर्टेस्ट एंगल ये वाला है, ठीक, तो ये आपका हो गया बच्चों, ये क्या हो गया आपका, This is your I, this is your J. I cross J, it's pointing towards minus K. तो वो that was correct actually, ठीक है? ये आपका positive Z है, जो तुम्हारी ये finger दिख रही, this is a positive Z. तो अगर कोई चीज़ इधर पर आएगी, तो it will be minus K.
समझ में आ रही कैसे आपको डायरेक्शन लेना है बच्चों? तो सपोज ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, दिस इज वेक्टर ए, दिस इज वेक्टर बी. तो आपको क्या करना है, आपको अगर आप ए क्रॉस बी कर रहे हो, ए क्रॉस बी, तो सी का मान लो ए क्रॉस बी सी है, तो सी का डायरेक्शन क्या होगा? ए मान लो कैसा भी, अब ये वेक्टर ऐसा है, ऐसा है, ऐसा समझ, ठीक है, जरूरी नहीं अब ये परपेंडिकुलर हो. ए क्रॉस बी हमें फाइंड करना है, तो ए क्रॉस बी, ए जस्ट टेक योर फिंगर्स टुवर्ड्स दिस दिस वेक्टर ए और इसको कर्ल करो टुवर्ड्स वेक्टर बी, कर्ल योर फिंगर्स टुवर्ड्स वेक्टर बी. तो आपको ये जो थंब का जो डायरेक्शन है ना, दिस इज डायरेक्शन ऑफ थंब, दिस गिव्स यू सी सी विच इज ए क्रॉस बी. समझ में आया बच्चों? फिर से देखो मैं आपको यहाँ पर इसके साथ अभी समझाने की कोशिश करता हूँ. तो अभी मेरा वीडियो भी देखो, अभी यहाँ पर ये भी देखो. तो अभी देखो यहाँ पर मैं क्या, मैंने आपको क्या बताया, अभी सपोज आपको फाइंड करना है ए क्रॉस बी, ए ये हो गया, बी वेक्टर ये हो गया, ठीक है. तो ए क्रॉस बी आपको, आपको आपका राइट हैंड लेना है, राइट हैंड शुड पॉइंट इन द डायरेक्शन ऑफ ए, इस ए वेक्टर के डायरेक्शन में आपका राइट हैंड पॉइंट होना चाहिए. एंड यू हैव टू कर्ल योर फिंगर, कर्ल मतलब टू टर्न योर फिंगर्स टुवर्ड्स वेक्टर बी शॉर्टेस्ट एंगल से. तो अब यहाँ पे दो एंगल दिख रहे होंगे आपको, एक तो ये एंगल दिख रहा होगा और एक ये एंगल दिख रहा होगा. तो शॉर्टेस्ट एंगल कौन सा होगा? शॉर्टेस्ट एंगल ऑब्वियसली ये वाला होगा ना, करेक्ट. तो अब आप देखोगे जब ए से जब आप बी की तरफ जाओगे तो आपका ये जो थंब है, थंब गिव्स यू एक्चुअली ए क्रॉस बी. और आपको मालूम है ए क्रॉस बी हैज टू बी परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन, ठीक है. इसी तरह यहां पर देखो, जब आई क्रॉस के कर रहे हो, आई क्रॉस क्या कर रहे हो, के कर रहे हो ना, तो अभी मैंने आपको बताया, तो ये मान लेते हैं एक्स वाई जेड एक्सिस, तो लेट्स से दिस इज एक्स एक्सिस, दिस इज वाई एक्सिस एंड दिस इज जेड एक्सिस. तो हमें क्या करना है, आई क्रॉस के करना है. तो ये मेरा आई हो गया वेक्टर, ये मेरा हो गया वेक्टर के. तो आई क्रॉस के जब आप करोगे तो आप देखोगे आई आपका ऐसे जा रहा है, मतलब एक्स एक्सिस ऐसे है और जेड एक्सिस मेरी तरफ पॉइंट कर रहा है ना, इट्स लाइक दिस, ऐसा ही है ना आई क्रॉस के, दिस जेड एक्सिस पॉइंटिंग टुवर्ड्स मी, मैं इसको सीधे देख रहा हूँ, तो जेड एक्सिस पॉइंटिंग टुवर्ड्स मी. तो आई आपका क्या हो गया, अभी टेक योर राइट हैंड, राइट हैंड को लिया और आपने राइट हैंड को क्या कर, क्या किया आपने राइट हैंड को, राइट हैंड को आपने, यू हैव जस्ट पॉइंटेड दिस राइट हैंड टुवर्ड्स दिस वेक्टर, और अभी आपके फिंगर कैसे टर्न करो, फिंगर को टर्न करो ऐसे, देखो थंब का डायरेक्शन नीचे आएगा, ठीक है. अभी चलो एक जो एक्सरसाइज आपको देता हूँ, आप मुझे बताओ अभी, अभी मुझे जल्दी से बताओ के क्रॉस जे क्या होगा, के क्रॉस जे कितना होगा, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस और जेड एक्सिस. अच्छा एक्स वाई जेड हमेशा ऐसे ही लेते हैं बच्चों, एक्स वाई जेड इस सीक्वेंस में लेते हैं हमेशा, ठीक है. एक्स वाई जेड आप यहाँ पे एक्स लिख दो, वाई लिख दो, जेड लिख दो, ऐसे वॉट एवर यू वॉन्ट टू टेक, बट यू हैव टू ऑलवेज टेक इट इन अ क्लॉक एंटी क्लॉक वाइज. जल्दी से बताओ के क्रॉस ये कितना होगा, एक्स जेड कैसे आ रही है. सो यहाँ पर देखो बच्चों, आई सी दिस हियर, के क्या है मेरा, के इज बेसिकली माई जेड एक्सिस ना, के जेड एक्सिस है और ये दिस इज वाई है. तो मतलब समझो हमें फिंगर्स कैसे रखने हैं, फिंगर्स हमें जेड एक्सिस की तरफ रखो, तो फिंगर्स को आप ऐसा करो कि फिंगर्स आपकी जेड एक्सिस की तरफ पॉइंट हो, ठीक है. अब हमें क्या करना है, फिंगर्स मेरी देखो, फिंगर्स कैसे, फिंगर्स मेरी इज पॉइंटिंग टूवर्ड जेड एक्सिस, जेड एक्सिस मेरी तरफ पॉइंट करेगा ना, या जेड एक्सिस आपकी स्क्रीन के परपेंडिकुलर तुम्हारे मुंह की तरफ पॉइंट कर रहा होगा, जेड एक्सिस ऐसा, ऐसा जेड एक्सिस पॉइंट कर रहा होगा, ठीक है. ओके तो जेड एक्सिस ऐसा तुम्हारी मुंह की तरफ पॉइंट कर रहा होगा और जेड से अभी हमें कहां जाना है, जे की तरफ, वाई एक्सिस की तरफ जाना है. तो आई विल यूज मिनिमम एंगल, मिनिमम एंगल इज व्हाट, 90 डिग्रीज, व्हिच इज यू कैन सी इट ओवर हियर, हाउ यू हैव टू मेक 90 डिग्रीज लाइक दिस, ठीक है. देखो दिस जेड एक्सिस पॉइंटिंग टुवर्ड्स मी, ये क्या है मेरा, ये वाई एक्सिस, ठीक है.
तो जेड एक्सिस की तरफ मैंने फिंगर्स को पॉइंट किया और फिंगर्स को टर्न किया मैंने टुवर्ड्स जेड एक्सिस। तो ये देखो कहाँ पे पॉइंट कर रहा है, ये पॉइंट कर रहा है माइनस एक्स एक्सिस की तरफ। तो आई होप बच्चे समझ में आया होगा आपको। एनीवन हु डिडंट अंडरस्टूड दिस, एनी तो दिस विल बी माइनस आई कैप। ठीक है, ये बात समझ में आई कि नहीं आई? ये बात समझ में आई कि नहीं आई सब बच्चों को? यस सर। और सॉल्व तो आप अभी कर लोगे, सॉल्व तो आप कर लोगे। अगर मान लो ए वेक्टर आपको दिया हुआ है, ए वेक्टर 2i प्लस 3j प्लस k व्हाटएवर दिस इज, बी वेक्टर आपको दिया हुआ है i कैप प्लस 2j कैप प्लस, या माइनस ले लेते हैं यहाँ पर माइनस के कैप, करेक्ट? तो अब इसको सॉल्व तो आप कर लोगे, करेक्ट? सॉल्व कर लोगे कि नहीं कर लोगे? ये थोड़ा सा देखो, तीनों तीनों भी तीनों ऐसे दिए हुए हैं, तो यू कैन जस्ट यूज आई जे के, देखो यहाँ पर टू थ्री वन वन टू माइनस वन, यूज डिटर्मिनेंट ए क्रॉस बी। तो अगर मान लो आपका ए वेक्टर ऐसा है, बी वेक्टर ऐसा है, तो ए क्रॉस बी वेक्टर रहेगा, दिस शुड बी परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन, इस प्लेन के परपेंडिकुलर। मतलब प्लेन के परपेंडिकुलर कैसे बनाओ भी मैं, ऐसे ऐसा कुछ तो होगा प्लेन के परपेंडिकुलर, या तो यहाँ पर होगा या तो इसके नीचे ऐसा होगा, इस प्लेन के बेसिकली परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, ठीक है ना बच्चों? ठीक है बच्चों, तो इसको जल्दी से चलो एक सॉल्व करके देख भी लेते हैं हम लोग। तो आई कैप कैसे सॉल्व करते हो, ये वाले जितने भी सब आपके नंबर्स हैं इनको हटा दो और ये वाले नंबर से इनको हटा दो, तो क्या बचा 3121 ना, यहाँ पे क्या बचा 312 माइनस वन। और आपको मालूम है यहाँ पे सीक्वेंस कैसे चलती है, प्लस माइनस प्लस। तो अभी जब जे लेंगे तो जे के साथ हम क्या लेंगे, जे के साथ हम लेंगे माइनस जे कैप। ठीक है, जे के साथ माइनस जे कैप लेंगे, तो अभी माइनस जे कैप का मतलब क्या हुआ, हाँ माइनस जे लेंगे। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, विल रिमूव दिस लाइन एंड विल रिमूव दिस लाइन, तो क्या बचा 2 1 1 माइनस वन ना, क्या बच गया मेरे पास 2 1 1 माइनस वन। और यहाँ पे फिर क्या के प्लस के, देखो प्लस माइनस प्लस ऐसे सीक्वेंस चलती है ये। और के साथ फिर मेरे क्या क्या आएंगे, आएगा के साथ, के साथ ये वाली लाइन हट गई और ये वाली लाइन हट गई, 2 3 1 2 ना, 2 3 1 2 2 2 3 1 2। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो कितना आ गया, माइनस थ्री माइनस थ्री माइनस टू माइनस जे माइनस टू माइनस टू माइनस वन, प्लस के 4 माइनस थ्री, करेक्ट है ना? कुछ मिस्टेक हो गई हो तो बता देना मुझे, सही है कि नहीं सही है कि कुछ मिस्टेक हुई है? तो सही लग रहा है, मैंने रैंडम कोई भी दो वेक्टर्स ले लिए, सो दिस इज माइनस फाइव, दिस इज प्लस थ्री जे, ऐसे तो बराबर ही है ना, इसको इसको दिस इज सही है सर, सही है ना? तो हमें देखो ऐसे मल्टीप्लाई करना है, थ्री इसको पहले मल्टीप्लाई करते हैं फिर इसको मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया प्लस थ्री और ये प्लस, ठीक है। तो बच्चों क्रॉस प्रोडक्ट बहुत अच्छे से समझ लो मैग्नेटिज्म समझने के पहले, क्रॉस प्रोडक्ट नहीं समझा तो मैग्नेटिज्म आधा आपको समझ में नहीं आने वाला है, फिर बोल रहा हूँ मैं। ठीक है, तो आई होप आपको क्लियर है क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है। ए क्रॉस बी इज परपेंडिकुलर टू प्लेन ऑफ वेक्टर ए एंड बी, जो भी ए और बी की प्लेन बन रही होगी, जैसे यहाँ पे ए बी का प्लेन ऐसे बन रही है, तो ए क्रॉस बी विल बी परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन, फर्स्ट थिंग दिस। एंड इफ आई हैव टू कैलकुलेट ए क्रॉस बी, हाउ कैन आई कैलकुलेट, यूजिंग डिटर्मिनेंट्स, करेक्ट? डिटर्मिनेंट्स तो सबको पता होगा कैसे क्या होता है, अगर नहीं पता है तो आपको मैंने पूरा मेथड बता दिया अभी, क्रॉस प्रोडक्ट कैसे आप कैलकुलेट करते हो, क्या होता है एंड ऑल दैट।
नाउ लेट अस ट्राई टू सी दिस इक्वेशन जिसके जिसके लिए हमने क्रॉस प्रोडक्ट पूरा समझा. एफ इज इक्वल टू क्यू वी क्रॉस बी. ठीक है, तो बेसिकली हमने क्या समझा कि भाई मैग्नेटिक फील्ड क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड का एक ट्रांसफॉर्मेशन है. अभी आई होप क्रॉस प्रोडक्ट सबको समझ में आ गया. ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड का एक ट्रांसफॉर्मेशन है. ठीक है, और अगर उस मैग्नेटिक फील्ड में अगर हमने एक चार्ज पार्टिकल को डाल दिया तो चार्ज पार्टिकल कैसे मूव करेगा, वो चार्ज पार्टिकल मूव करेगा या उस चार्ज पार्टिकल पे फोर्स कितना, आई मीन व्हाट विल बी द फोर्स एक्सपीरियंस बाय दैट चार्ज पार्टिकल, कैसे, व्हिच इक्वेशन गिव्स यू दैट, दिस इज गिवन बाय दिस इक्वेशन. मतलब समझो अगर कोई पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है वो एक बी वेलोसिटी से मूव करे किसी मैग्नेटिक फील्ड में, तो उसमें फोर्स का डायरेक्शन विल बी गिवन टू यू बाय दिस इक्वेशन, एफ इज इक्वल टू क्यू वी क्रॉस बी. ठीक है, तो इसका एक सिमुलेशन देखते हैं और आप मुझे भी बताना फोर्स का डायरेक्शन क्या है. ओके ओके, तो ये ऑरेंज कलर की जो डॉट है ये क्या है, बेसिकली एक ये एक चार्ज पार्टिकल है. ठीक है, और मैं यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बना सकता, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ये है. अब ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन फिक्स है, आई डोंट थिंक सो वी कैन चेंज मैग्नेटिक फील्ड. हम इसको थोड़ा ये कर सकते हैं बट वी कांट चेंज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. ठीक है, ठीक है, एनी वेज मान लो कि मैग्नेटिक फील्ड ये जो आपको ग्रीन कलर से दिख रही है, दिस इज मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन. ठीक है, ओके. और यहाँ पे मैं आपको, अब ये चार्ज जो है, देखो बच्चों मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन डायरेक्शन हम दिखाते कैसे हैं, यहाँ पर आपको ये जो है मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन दिख रहा है. ठीक है, तो जब मैग्नेटिक फील्ड अगर ऐसे जा रही है तो अगर आप फ्रंट व्यू से देखोगे तो आप उसको एक डॉट की तरह दिखा दो, अगर नीचे से देखोगे तो आप उसको एक क्रॉस की तरह दिखा दो. देखो मैं आपको यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ. सो देखो यहाँ पर, ठीक है, तो व्हेन यू सी इट फ्रॉम टॉप, तो आपको जब टॉप से देखोगे तो आपको क्या दिखाई देगा, टॉप से ये सारे एरोज आपको कैसे दिखाई देंगे, एक डॉट की तरह दिखाई देंगे कि नहीं दिखाई देंगे. करेक्ट, अगर मान लो आप इसको ऊपर से एकदम ऐसे ऊपर से देखोगे तो आपको एक्चुअली जो मैग्नेटिक जितने भी एरोज हैं सब कुछ इस तरह से दिखाई देंगे. ठीक है, तो अगर कहीं पर मैग्नेटिक फील्ड ऐसी बनी हो, कैसी बनी हो, ऐसी बनी हो, तो आपको क्या समझना है कि मैग्नेटिक फील्ड इज कमिंग आउट ऑफ द प्लेन. और अगर कहीं पर मैग्नेटिक फील्ड ऐसे उसने बनाई है तो इसका मतलब वो मैग्नेटिक फील्ड इज गोइंग इनसाइड द प्लेन. ये दो कन्वेंशन है बच्चों, प्लीज ध्यान रखना इनको. ठीक है, ओके, तो चलो विदाउट एनी डिले लेट्स ट्राई टू सी इस पार्टिकल का मोशन कैसा होगा. तो वेलोसिटी जेड को जीरो रख देता हूँ मैं, जेड कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी. ओके, अब देखो पार्टिकल का वेलोसिटी इधर है. ठीक है, चलो अभी ओके, तो देखो पार्टिकल का वेलोसिटी कैसा है, पार्टिकल का जो वेलोसिटी है वो कैसा है. अच्छा, इफ यू कैन बी, अच्छा ठीक है, यहाँ पे वो एक्चुअली प्लेन जो है ना ये घूम नहीं रहा है यहाँ पर, ये प्लेन. एनीवेज, तो अब ये पॉजिटिव चार्ज है मेरा, क्या है ये एक पॉजिटिव चार्ज है. ठीक है, दिस इज अ पॉजिटिव चार्ज. दिस इज अ पॉजिटिव चार्ज. वेलोसिटी का डायरेक्शन कैसा है, वेलोसिटी का डायरेक्शन ये है. मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसा आपको दिख रहा है, तो बता सकते हैं फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा. यू नो दिस इक्वेशन नाउ, एफ इज इक्वल टू क्यू वी क्रॉस बी. बता सकते हो फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा, ये एफ है. यस, कोई बताएगा फोर्स का डायरेक्शन क्या क्या होगा यहाँ पर, जल्दी से बताओ फोर्स का डायरेक्शन कहाँ पे. ये वेलोसिटी का डायरेक्शन, ये वेलोसिटी का है, ये मैग्नेटिक फील्ड है आपकी, ये जो दिख रही है ना आपको ग्रीन कलर की लाइन, ये मैग्नेटिक फील्ड्स हैं एक्चुअली, ये एरोज आपको दिख रहा है, ये जो एरोज है ना दीज आर डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. वेलोसिटी का डायरेक्शन इज दिस, सो व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ फोर्स. देखो बी क्रॉस बी करो अभी यहाँ पर,
बी क्रॉस बी करो कितना आएगा? देखो ओके अगेन सी माई वीडियो, तो अभी यहां पर देखो ये V है तुम्हारा, ये B है तुम्हारा, ठीक है। V क्रॉस B जब आप करोगे तो V क्रॉस B देखो कहां पे जा रहा है, V का डायरेक्शन ये है, V का डायरेक्शन ये है, B का डायरेक्शन ये है, तो V क्रॉस B का जो डायरेक्शन है वो देखो इट इज कमिंग आउट लाइक दिस। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? समझ में आ रही है बात बच्चों को? यस सर। तो यहां पर मेरा फोर्स का जो डायरेक्शन होगा दैट इज दिस, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ फोर्स विच इज क्यू वी क्रॉस बी, फोर्स इज दिस वी क्रॉस बी, समझी बात? चलो अब इसको इसका चलो देखते कैसे मूव करे, तो कैसे मूव करेगा अगर फोर्स ऐसा लग रहा है तो कैसे मूव करेगा ये पार्टिकल? अगर फोर्स ऐसा लग रहा है ये चार्ज पार्टिकल Q यहाँ पर है, ठीक है, और देखो ये B यहाँ पर है, देखो B यहाँ पर है, B यहाँ पर था मेरा, ठीक है, तो B यहाँ पर है, B यहाँ पर है, तो फोर्स का डायरेक्शन क्या है? V क्रॉस B, तो F इज हियर गिवन बाई Q B क्रॉस B, करेक्ट, ठीक है बच्चों, ठीक है कि नहीं? किसी को कुछ डाउट? यस, तो आर्यन ने एकदम सही बोला। चलो अब इसको प्ले करके देखते, तो एनी गेस कि इसका मोशन कैसा होगा? एनीवन एनी गेस इसका मोशन कैसा होगा? ठीक है चलो देखते कैसा इसका मोशन होगा, विल सी इन दिस एनिमेशन इसका मोशन कैसा होगा, ठीक है। ये देखो कैसा मूव कर रही है, कैसा मूव कर रहा है, ओके कैसा मूव कर रहा है बच्चों? सर्कुलर पाथ मूव कर रहा है ना, see this, it is moving in a circular path, correct? तो यहाँ पर आप देखो किसी भी point पर आप देखो आप इसको किसी भी point पर analyze कर सकते हो। मान लो भी यहाँ पर velocity का velocity vector कैसा है? Velocity vector ये है, ठीक है, और magnetic field का vector कैसा है? It is coming perpendicular to this plane ना, मतलब इस plane कैसा perpendicular रहेगा, इस plane को perpendicular है ना B, करेक्ट। तो वी क्रॉस बी करके देखो जरा, वी क्रॉस बी कैसा होगा? इट विल बी वी क्रॉस बी जो होगा इट शुड बी अगेन जो भी वी क्रॉस बी वेक्टर आएगा वो इस प्लेन को परपेंडिकुलर होना चाहिए, इस प्लेन को परपेंडिकुलर मतलब इट विल बी डायरेक्टली लाइक दिस, वो बी को भी परपेंडिकुलर होना चाहिए और इसको, ये एक्चुअली 3D में आपको लग रहा है 180 है बट इट्स इन 3D एक्चुअली, ठीक है, आपको ये समझना है यहाँ पर। तो एक बार फिर से देखो इसको, ठीक है, तो V मेरा ये हो गया, चलो इसको एक बार और देखते हैं कहीं, ओके ठीक है। तो अब देखो फिर से समझने की कोशिश करो, तो वेलोसिटी मेरा ये हो गया, मैं इसको पेस्ट कर दूंगा यहाँ आपके उसमें, वेलोसिटी मेरा ये हो गया, करेक्ट, मैग्नेटिक फील्ड मेरा ये हो गया, ठीक है, तो फोर्स का डायरेक्शन क्या हो गया मेरा यहाँ पर? फोर्स का डायरेक्शन क्या आ गया बच्चों? वी क्रॉस बी करो, वी क्रॉस बी विल बी टुवर्ड्स द सेंटर, दिस इज वी क्रॉस बी, इट इज एक्चुअली टुवर्ड्स दिस सेंटर, दिस इज एफ विच इज इक्वल टू, समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है बच्चों? ठीक है ना,
ओके चलो आगे बढ़ते हैं। तो जब आप साइड व्यू से देख रहे हैं तो ये आपका मतलब साइड व्यू ऐसा बोल सकते हो, और ये व्यू कैसा, ये आपका टॉप व्यू। ठीक है समझ में आई बात। ओके चलो इस पर ही कुछ हम लोग थोड़ा सा विल लिटिल बिट डिस्कस मोर ऑन दिस। तो आई विल ट्राई टू गिव सम क्वेश्चंस ऑन दिस। चलो बताओ ए में ए बी सी व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ फोर्स ऑन द पार्टिकल, मतलब पॉजिटिव जेड, पॉजिटिव वाई, पॉजिटिव एक्स, नेगेटिव एक्स, व्हाटएवर दैट इज। तो जल्दी से बताओ। यस बच्चों जल्दी से बताओ। ये आपका कौन सा हैंड है, राइट हैंड है, तो राइट हैंड को आपको बी की तरफ ऐसे टर्न करना है, करेक्ट। यहाँ पे ये वी क्रॉस बी का डायरेक्शन आपको दिख रहा होगा, तो यही आपका फोर्स होता है, फोर्स इज वी क्रॉस बी। ठीक है तो ये लेफ्ट हैंड मत ले लेना, ये राइट हैंड ले लेना आपका। ठीक है यू हैव टू टेक दिस एज राइट हैंड। सर बी की तरफ टर्न करना है क्या? हाँ बी की तरफ टर्न करना है टुवर्ड्स स्मॉलेस्ट एंगल, वही तो होता है क्रॉस प्रोडक्ट ना। यस ओके तो अब देखो यहां पर, अब टेक योर राइट हैंड एंड पॉइंट इट टुवर्ड्स वी, वी की तरफ पॉइंट करो। देखो अगेन आई विल ओपन माय वीडियो। तो अभी आपको क्या करना है, V की तरफ, V ऐसा है ना, तो V ऐसा है और B आपका ऐसा है। ठीक है V आपका ऐसा है और B आपका ऐसा है, ऐसा है ना कुछ, तो V ऐसा B ऐसा। तो V क्रॉस भी जब आप करोगे तो देखो कहां पर आ रही है, V क्रॉस भी करो तो कितना आ रहा है देख जल्दी से बताओ। V इज आई हैव पॉइंटेड माय राइट हैंड टुवर्ड्स V, this is b, तो v cross b जब हम करेंगे तो it will come towards positive z, ठीक है it will come towards positive z। तो इसका जो होगा आंसर, इसका आंसर होगा positive z axis। ठीक है इसको देखते हैं, v cross b करो, अभी v देखो नीचे की तरफ जा रहा है और b मेरा ऐसे जा रहा है। ठीक है तो अगेन V cross B, जब मैं अपना राइट हैंड लिया, मैंने राइट हैंड आई पॉइंटेड टुवर्ड्स वेलोसिटी, वेलोसिटी की तरफ पॉइंट करना, करेक्ट। तो V, V cross B, ठीक है तो V cross B कहाँ, दिस गोज टू पॉजिटिव X, ठीक है। ये देखते हैं, ये बताओ कितना होगा V cross B, यहाँ पे फोर्स कितना हो जाएगा सर, वो थीटा 180 डिग्री हो जाएगा ना आपसे। हाँ थीटा 180, तो साइन 80 का, साइन 180 की वैल्यू माइनस 1 हो जाएगा शायद। साइन 180 कितना होता है, 0 तक माइनस। साइन 180 कितना होता है सर, शायद से माइनस 1 होता है शायद, अभी आप 12th में हो शायद अभी बोलोगे साइन 180 की वैल्यू। Yes, zero होता है, तो C कितना हो जाएगा, C what it is, F equals to Q V cross B है ना, cross product को हम कैसे लिखते हैं, Q V B sin theta, यहाँ पे angle between V और B कितना है बच्चों, यह है 180 degree ना, तो sin 180 हमेशा याद रखो zero होता है, cos 180 हमेशा याद रखो minus 1 होता है। ठीक है तो Q V cross B कितना हो जाएगा, दिस विल बी जीरो, इसका वैल्यू आएगा जीरो यहाँ पर। ठीक है आप रोटेट ही नहीं कर पाओगे, मतलब रोटेट कर लोगे V cross B आप बोल सकते हो, बट देन इसको क्रॉस प्रोडक्ट से देखोगे तो इट कम्स आउट टू बी जीरो। ठीक है तो फोर्स यहाँ पे कहीं पे भी एग्जिस्ट, मतलब यहाँ पे कुछ फोर्स ही नहीं लगेगा इसमें, इसमें जो कोई फोर्स नहीं लगेगा। चलो इसको देखते हैं एक बार, इसको सिमुलेशन में देखते हैं हम लोग, इसको मैं सिमुलेशन में बनाने का कोशिश करता हूँ, कांग्रेस सिमुलेशन अपना ये। ओके तो
तो एक काम करते हैं, देखो बच्चों यहाँ पर क्या है, वेलोसिटी वेक्टर ऐसा लग रहा है, दिस इज वेलोसिटी वेक्टर, बी का डायरेक्शन ऐसा है, देख लो बी का डायरेक्शन कैसा है, यहाँ पर बी का डायरेक्शन हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, कैसा है बी का डायरेक्शन दिखा देता हूँ आपको, बी का डायरेक्शन कैसा है, बी का जो डायरेक्शन है वो कुछ ऐसा है, मैग्नेटिक फील्ड बी का डायरेक्शन ऐसा है और बी का भी डायरेक्शन सेम है, बी और बी का डायरेक्शन सेम है, मतलब थीटा कितना हो गया, जीरो हो गया। तो जब आप इसको देखोगे तो ये जो चार्ज है आपका, इट विल गो इन ऊपर के डायरेक्शन में चलता चला जाएगा, इट विल मूव विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी। अभी चार्ज कैसे मूव कर रहा है, चार्ज इज मूविंग एक्चुअली विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी, क्योंकि इसमें अभी कोई फोर्स नहीं लग रहा है और बी का डायरेक्शन ऊपर है ना, इसलिए। ठीक है, समझ में आई बात कि नहीं आई बच्चों, समझ में आई बात? एक सेकेंड, यहाँ पर बच्चों मैंने एक चीज ध्यान नहीं दी, ये नेगेटिव चार्ज है, कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, तो V क्रॉस भी करोगे देखो आप, तो एक्चुअली V क्रॉस भी करोगे तो V क्रॉस भी आपका पॉजिटिव X आएगा, बट बिकॉज दिस इज नेगेटिव तो मेरा फोर्स का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, ये हम लेंगे नेगेटिव में, हम इसको लेंगे माइनस V क्रॉस भी लेंगे, ये जो होगा मेरा दिस विल बी V क्रॉस भी, ठीक है, तो इसका एक्चुअली आंसर शुड बी नेगेटिव X एक्सिस, इसका आंसर कितना होना चाहिए, नेगेटिव एक्स एक्सिस। समझ में आई बात बच्चों आपको, किसी बच्चे को कुछ प्रॉब्लम है, तो देखो अभी यहां पर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन क्या था, ये था, ठीक है, तो ये चार्ज पॉजिटिव है तभी ये पॉसिबल हो रही है बी क्रॉस भी, तो तभी ये यहाँ पर पॉसिबल, अगर ये चार्ज निगेटिव होता तो फोर्स का डायरेक्शन कैसा हो जाता, फोर्स का डायरेक्शन ऐसा हो जाता, अगर ये चार्ज निगेटिव होता तो फोर्स का डायरेक्शन कुछ ऐसा हो जाता, अगर ये चार्ज निगेटिव होता तो इसका जो सर्किल बनता, सर्किल कुछ ऐसा बनता, यहाँ पर ऐसा बनता होता सर्किल, ठीक है, पर somehow हाउ और अदर दिस चार्ज इज पॉजिटिव, ठीक है, दिस चार्ज इज पॉजिटिव, तो ये चार्ज देखो ऐसे से घूम रहा होगा, तो अब देखो बच्चों इसका अगर मान लो इस पार्टिकल का मास m है, इस पार्टिकल का मास m है, वेलोसिटी v और फोर्स f, ये जो आपको यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप क्या इसको ऐसे लिख सकते हो, f equals to q v b, can you write it like this, f equals to q v b, आपको लिख सकते हैं ना, v और ये b है, यहाँ पर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, व्हाट इज एंगल बिटवीन, व्हाट इज एंगल बिटवीन v एंड b, 90 डिग्री, ठीक है, तो B और B के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री है, तो हम F को लिख सकते हैं क्यू वी डी, ठीक है, यू कैन राइट इट एज क्यू वी डी साइन, दिस इज वन, और इसको हम बोल सकते हैं दिस इज इक्वल टू एक्चुअली सेंट्रीपिटल फोर्स, करेक्ट, दिस सेंट्रीपिटल एंड सेंट्रीफ्यूगल दो तरह के फोर्सेस होते हैं, याद आया सर्कुलर मोशन हम लोगों ने 11th में किया था, अगर कोई ऑब्जेक्ट सर्कल में मूव करता है तो जो नेट फोर्स एक्टिंग टुवर्ड्स सेंटर भी हम लेते हैं, ठीक है, तो नेट फोर्स विच इज एक्टिंग टुवर्ड्स द सेंटर, यहाँ पे फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या है आपका, अर्थ है, अर्थ इज अ फ्रेम ऑफ रेफरेंस, और अगर आप इस पार्टिकल पर ही बैठ जाओ, अगर आप इस पार्टिकल पर ही बैठ जाओ तो आपका आपको फोर्स एक ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है, तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होते हैं बेसिकली, एम वी स्क्वायर बाई आर विच इज इक्वल टू एफ नेट, ये अर्थ है, यहाँ पे इसको हम इनर्शियल फ्रेम बोल देंगे, और यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, यहाँ पर आपको ये फोर्स, दिस इज स्यूडो फोर्स, इसका फोर्स ना, ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ही होता है, बट बेसिकली इतना ध्यान रखो कोई चीज अगर सर्कल में मूव कर रही है तो नेट फोर्स एक्टिंग टुवर्ड्स द रेडियस वो किसके बराबर होगा,
वो एम वी स्क्वायर बाई आर के बराबर होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी समझो एक पेंडुलम है, ठीक है, एक पेंडुलम ऐसे गोल गोल घूम रहा है, मतलब गोल तो नहीं है, इट्स सम काइंड ऑफ एन आर्क। तब देखो इस पेंडुलम में यहाँ पे कौन कौन से फोर्सेस है, एक mg है और एक टेंशन है, ठीक है, और ये सेंटर इस सर्कल का ये सेंटर है। तब यहाँ पर अभी मान लो ये अगर 10 न्यूटन है और ये मान लो 12 न्यूटन है, ये ज्यादा होगा बच्चों ध्यान रखना, यहाँ पे mg t के बराबर नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या बोलोगे कि नेट फोर्स कितना है यहाँ पे 12 माइनस 10 विच इज 2 न्यूटन, यहाँ पे 2 न्यूटन का सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा होगा विच विल बी डायरेक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पर क्या लग रहा है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है इस पार्टिकल पर, नॉट सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीपिटल, वी आर सीइंग इट फ्रॉम इनर्शियल फ्रेम, करेक्ट। तो इसको हम क्या बोलेंगे, तो ये जो फोर्स है ये नेट फोर्स हो गया, तो जो नेट फोर्स है किसके बराबर होना चाहिए, एम वी स्क्वायर बाई आर के बराबर होना चाहिए। तो वी भी देखो यहाँ पे कैंसिल हो गए, तो आर की वैल्यू कितनी होगी, एम वी बाई क्यू भी हो गई। तो इसका जो रेडियस है डिपेंड्स ऑन मास ऑफ द पार्टिकल, वेलोसिटी, कितना चार्ज है, कितना मैग्नेटिक फील्ड, इन चार चीजों पर इसका रेडियस डिपेंड करेगा, ठीक है। समझ में आई ये बात कि नहीं आई बच्चों आपको, सबको? यस बच्चों जल्दी से बताइए, समझ में आई ये बात कि नहीं आई? यस सर। आर क्या था, आर रेडियस ऑफ द सर्कल, अच्छा वो रेडियस, ओके ओके। एम क्या था, मास ऑफ पार्टिकल, से बता रहे ना, हाँ इसके लिए मास वाज, एम वाज मास ऑफ पार्टिकल, क्यू वाज चार्ज ऑन पार्टिकल, क्यू इज चार्ज ऑन पार्टिकल, B is magnetic field, ठीक है, और B is velocity,